वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू स्टूडेंट। टुडे दिस इज लेक्चर नंबर 7 ऑफ चैप्टर नंबर 5th। वी विल डिस्कस एक्सरसाइज 5 इन दिस लेक्चर। ओके, लेट अस स्टार्ट विद द क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, दैट इज 3/4। वी हैव सम डिफरेंट टाइप ऑफ सिचुएशन इन दिस क्वेश्चन, बट यू हैव टू स्टे ऑन योर रेगुलर और यू हैव टू फॉलो द बेसिक मेथड्स, ओके, एंड यूज द बेसिक्स सो दैट यू हैव टू सॉल्व द प्रॉब्लम विद वेरी इजीली, ओके। Now you have 3/4. First you have to multiply this. So 6 with cancel with this. Okay. 6 and 6 cancel. So you have 3/4. Okay. 3/4 minus 5/7. Now we will have to take the LCM. LCM is 4 into 7 and 7 into 4 here. So we have to multiply 5 into 4. And 3 into 7. 3 7 is 21. 21 minus 20 upon 28. So answer is 1 upon 28. 1 upon 28 is the answer. Now we have the question number 4. 2 by 3 into. First you have to solve the bracket. Okay. So for solving the bracket, you have 3 by 4. You have to take LCM of this. So you have to multiply in denominator and numerator by 2. So it will become 6 by 8. Okay, 6 by 8, 5, 4 into 2, 8, and 3 into 2, 8, 3 into 2, 6, 6 by 8 minus 1 by 8, divide by 3 by 4, or we can change it as multiply with 4 by 3, can we do this, divide is, it change with multiply and we have to reciprocal, okay, 2 by 3 into 6 minus 1, 5 by 8 into 4 by 3, now the question is very very easy. Okay, 4 into 2, 4 to 8, 2 cancel with this, so we have 5 upon 3 into 3, that is 9, so 5 upon 9 is the answer. Question of 5, 4 by 5 of, means multiply, by means divide, okay. 4 by 5 of four by 9 plus 2 by 3 divide by 2 whole 2 by 3. Okay, first of all simplify 4 by 5 of means multiply 4 by 9 and this LCM of 2 by 3 and 4 by 9, that is 9, because we have to multiply here 3 and in numerator also multiply by 3, so it will become 4 by 9 plus 2 3 is 6 upon 9, divide, instead of divide you have to multiply 3 to the 6, first of all you have to change, okay, 3 to the 6 plus 2, 8 by 3, now this will 4 by 5 into 4 plus 6, 10 upon 9, and multiply with 3 by 8. Just take the reciprocal of 8 by 3. 3 3 is 9, 5 2 is 10, and 4 2 is 8. And 2 cancel with this. Okay? Yes or no? Let us do this in the next step. Okay? So we have 2 upon 6. So 2 3 is 6. Answer is 1 by 3. Okay, so now we will discuss the last problem, question number 8, and question number 6 and 7 are your homework, okay? If you have any problem, then we will sort out. Okay. Question number 8, 1 plus 1 divided by bracket, again 1 plus 1 divided by again bracket, 1 plus 1 by 3. If you have braces in the question, first of all, we have to solve the inside bracket, okay? Like we have 1 plus 1 by 3. 1 plus 1 by 3 means 1 is written as 3 by 3. Or we will take LCM of this number. This is 1 by 1. So, we will take this like this. Okay? 3 by 3 plus 1 by 3.
प्लस वन बाय थ्री डिवाइड वन प्लस वन ओके वन प्लस वन नाउ वन प्लस वन डिवाइड बाय ब्रैकेट वन प्लस वन डिवाइड बाय ब्रैकेट थ्री प्लस वन दैट इज फोर बाय थ्री इफ यू वांट टू रिड्यूस द नंबर ऑफ स्टेप्स यू कैन डायरेक्टली से दैट यू हैव टू मल्टीप्लाई विद थ्री बाय फोर यस और नो थ्री बाय फोर बिकॉज हियर डिवाइड एंड फॉर मल्टीप्लाई वी हैव टू टेक रेसिप्रोकल ऑफ द नंबर नाउ वन इंटू थ्री बाय फोर दैट मीन्स वन बाय फोर सॉरी थ्री बाय फोर वी हैव टू ऐड वन प्लस थ्री बाय फोर वन प्लस थ्री बाय फोर मीन्स वन अपॉन वन प्लस थ्री बाय फोर एंड एलसीएम इज फोर मीन्स फोर बाय फोर प्लस थ्री बाय फोर दैट इज सेवन बाय फोर कैन यू से दैट दिस नंबर इज सेवन बाय फोर ओके फॉर योर एक्सप्लेनेशन दिस इज इक्वल टू दिस ओके वन बाय वन इज फोर बाय फोर नाउ वी हैव वन प्लस वन डिवाइड बाई सेवन बाय फोर ओके इफ एनी स्टूडेंट हैव एनी प्रॉब्लम देन यू हैव टू सॉल्व लाइक दिस इन दिस क्वेश्चन नाउ वन प्लस वन डिवाइड इंस्टीड ऑफ डिवाइड वी हैव टू मल्टीप्लाई ओके सो दिस विल बिकम फोर बाय सेवन ओके वन मल्टीप्लाई विथ फोर बाय सेवन नाउ वन इंटू फोर बाय सेवन इज फोर बाय सेवन सो वी हैव टू जस्ट एड वन प्लस फोर बाय सेवन अगेन वी हैव टू टेक एलसीएम इन दिस क्वेश्चन वी हैव टू टेक ओनली एलसीएम ओके जस्ट फोकस ऑन योर बेसिक्स ओके जस्ट ट्राई टू फोकस ऑन योर बेसिक सेवन एंड वन अगेन वी हैव वन प्लस फोर बाय सेवन सो वी हैव टू टेक एलसीएम एलसीएम इज वन बाय वन वी कैन सी दैट इज सेवन बाय सेवन बिकॉज सेवन कैंसिल विद दिस हियर फोर कैंसिल विद दिस वन सेवन कैंसिल विद दिस सो सेवन बाय सेवन प्लस फोर बाय सेवन दैट इज इलेवन बाय सेवन सो आंसर इज सेवन बाय सेवन प्लस फोर बाय सेवन दैट इज इलेवन बाय सेवन और वी कैन सी दैट इलेवन बाय सेवन वी कैन राइट इट एज वन होल फोर बाय सेवन सो दैट विल द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर एट वन होल फोर बाय सेवन ओके थैंक यू सो मच दिस विल बी द योर सिलेबस फॉर टेस्ट ओके टेस्ट विल बी मे बी ऑनलाइन और ऑफलाइन वी विल डिस्कस अबाउट दैट और आई कैन इन्फॉर्म यू आई विल इन्फॉर्म यू अबाउट दैट ओके सो यू हैव टू प्रिपेयर वेल अप टू 5E 4A टू 5E ओके थैंक यू सो मच इन द अपकमिंग लेक्चर वी विल डिस्कस द वर्ड प्रॉब्लम ऑन दिस चैप्टर एंड वर्ड प्रॉब्लम इज नॉट इन योर सिलेबस फॉर द टेस्ट ओके थैंक यू ऑल द बेस्ट फॉर योर टेस्ट